अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है सब भाई? ठीक ठाक माशाल्लाह। कबूतर शबूतर है अपने दाना शाना पान लगे हैं, छत पे आए हैं। इधर है भाई हुणां दियां कबूतरां लीला पै रही इधर कबूतर लभदे ही होणगे, दूर ने जरा। बाकी माशाल्लाह अपने कबूतर है ने आंडे शांडे है वेखो, दो आंडे इधर ने माशाल्लाह, दो ही इधर ने ते एहदे भी दो ही ने। चेक करो दो है मादी दे माशाल्लाह। बाकी धुप शुप लगी है, चेक करो पूरे पहाड़ दी। जुम्मा भी हो रहा, जुम्मा माशाल्लाह सब भाइयों को जुम्मा मुबारक।